बार एक गांव में एक कुत्ता बहुत भूखा होता है और वह गांव में इधर उधर घूमता रहता है। वह भूख से परेशान था। वह कभी कूड़ेदान में मुंह मारता तो कभी कहीं और। उसे भूख बहुत जोर से लगी हुई थी। एक दिन वह घूमता घूमता एक गौशाला में पहुंचता है। वहां उसे एक गाय दिखती है। वह उसे जाकर सारी बात बताता है। गाय दुखी होती है और कहती है, मैं कल से ज्यादा दूध दूंगी, जिससे छोटे बच्चे तुम्हारे लिए रोटी लेकर आएंगे। अगले दिन गाय ने खूब दूध दिया, जिससे बच्चों ने खुश होकर कुत्ते को रोटी खिलाई। बाद में गाय रोने लगी क्योंकि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया। अभी वीडियो को लाइक करो, जिससे गाय खुश हो जाएगी।